ये आपका स्वागत है राठौड़ मॉडिफाई वर्ल्ड में। आज का व्लॉग होगा RS 100 के सैलेंसर में। कल हमने इसके अंदर RS 100 का सैलेंसर फिट किया था भाई, तो देख लो लुक ऐसी आ रही है भाई। आज के व्लॉग के अंदर इसका हम साउंड सुनाएंगे आपको, कैसा साउंड होता है। कल सुनाया था, इतना ज्यादा साउंड नहीं सुनाया, तो स्टार्ट करते हैं भाई बाइक को। आपको स्टार्ट करके फिर साउंड सुनाएंगे। ओ भाई बैक किक मारता है यार। मौसम भी बहुत जबरदस्त है भाई आज। मौसम देखो भाई कैसा हो रहा है आज। बाइक की लुक देखो कैसे आ रही है। और बाइक के अंदर एक और दिक्कत आ गई है, ये चीज़ चैन सेट होता है ना, ये थोड़ा सा ख़राब हो गया है। ये देखो प्ले आ गई इसमें, ये देखो ये ले रहा है ना, ये प्ले आ गया भाई, हाथ भी काले हुए देखो। तो भाई आप कमेंट करके ज़रूर बताना भी कैसे लगी आपको साउंड। आप वीडियो देखते हो पर वीडियो को लाइक नहीं करते यार। तो फाइनली भाइयों बाइक को हम ले आए हैं बाहर। तो व्यू देखो भाई, मौसम चेक करो कितना ज़बरदस्त आ रहा है। इसमें फ़ोटो शूट करने का भी बहुत मज़ा आएगा। खड़े खड़े का तो आपको साउंड सुना दिया। अब हम स्टार्ट करके रनिंग करके फिर आपको साउंड सुनाएंगे भी RS 100 सैलेंसर का कैसा साउंड होता है। तो ये आज हमारे साथ है गगन भाई। सुनील भाई तो थोड़े से बीमार है, तो हमारा साथ देंगे वीडियो में। गगन भाई कैसा लग रहा है भाई आपको मौसम आज? मौसम हो रहा है, गार्डन गार्डन हो रहा है भाई। भाई मौसम चेक करो भाई, फोटो शूट करने का अलग ही मजा है इसके अंदर भाई। इस फोटो शूट करोगे हमारे साथ? हाँ भाई। भाई इधर भी मौसम चेक करो भाई। तो आपको यार हम RS 100 का साउंड सुनाते हैं भाई। भाई बनाना वीडियो। चलो भाई। वो देखो भैया RX का साउंड। भाई कैसा लगा साउंड? भाई साउंड बहुत मस्त है, आप देखो। भाई बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया साउंड आ रहा है भाई बाइक का। भाई रेस देना, थोड़ी सी धीरे धीरे रेस देना भाई बाइक की, ऐसे। भाई बहुत बढ़िया साउंड आ रहा है भाई बाइक का। आपको भैया या RS सैलेंसर की आवाज़ कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताना। पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना, कमेंट में जरूर बताना, वीडियो को लाइक करना। आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो यार, वीडियो को लाइक करके जाया करो आप। ये रही हमारी बाइक। तो यामाहा RS सैलेंसर का फुल बहुत रिव्यू है भाई। ये यहाँ पर मैंने थोड़ा सा स्टंट किया था धीरे धीरे। तो इसके आपको बताया था ना, वो रबड़ में प्ले है थोड़ी सी, वो रबड़ नए डलवाने पड़ेंगे यहाँ पे। ये रबड़, ये वाले रबड़ नए डलवाने पड़ेंगे भाई। तो हमारा गगन भाई देखो कहाँ पे चढ़ा खड़ा है, और आ ऊपर। भाई वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और बताना वीडियो कैसी लगी है। तो भाई हम नीचे करते हैं। हमारे गगन भाई आज बाइक स्टार्ट करके दिखाएंगे भाई। हमारी बाइक स्टार्ट करके दिखाओ भाई। ये पुट्ठी किक मारती है, थोड़ा ध्यान से करना। मारो भाई किक मारो, मारो भाई। वाह यार वाह यार, होगी स्टार्ट, होगी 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 स्टार्ट, होगी जचा के मारो भाई किक। और मारो जचा के, और मारो भाई। मुझे स्टार्ट करना पड़ेगा। ये होगी ना भाई, सीट है। मुझे लगता है तेल खत्म हो गया भाई। होगी स्टार्ट। हमारा गगन वीडियो में पूरा साथ दिया हमें हमारे RS सैलेंसर की आवाज़ सुनाने के लिए। तो भाई कैसा रिव्यू दोगे आप? भाई फुल मस्त भाई। भाई लाइट भी बहुत जबर लग रही है भाई इसकी, बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है भाई। इस बाइक को देखेगा तो लाइट को जरूर देखेगा भाई, पूरी गौर से लाइट को देखेगा। और भाई हमने ये देखो यहाँ पे नाले वाले, जो भी आगे से देखेगा चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। ये तरीका तो सही है भाई आपका, बहुत बढ़िया तरीका है। बाइक चलाना एडवाइज करोगे आप? चलाओगे बाइक? बाइक गिर ना जाए, टायर कर इसके। गगन घर पे जाके इस पे रूट्स फिट कर दे क्या? रूट्स भाई लगा दो, लगा देंगे, फिर देखेंगे भाई, अड्डे पे जाके देखेंगे। पाँव पाँव सभी भाई इस बाइक की तरफ ही देखेंगे भाई। एक तो ये इतनी बवाल है, सारे इस बाइक की तरफ देखेंगे भाई।
हाँ भाई, एक तो ऊपर से ये इतनी सुंदर है और ऊपर से इसकी लाइट है ये, और एक ये, और हमने सिलेंसर और लगा दिया इसकी आवाज से, तो सब इसी की तरफ देखेंगे। रूट्स भी लगा देंगे भाई। हाँ भाई, सुंदर लगेगी। फिर भाई सभी इसी की तरफ ही देखेंगे भाई, सभी लोग, क्योंकि ज़्यादा अट्रैक्टिव तो यार लाइट की वजह से होते हैं। लाइट देखेंगे घूम रही है चक्री, इसको देखेंगे सारे। और दूसरी है साउंड। तीसरा हम इसमें फिट करने वाले हैं रूट्स। तीसरा इसमें रूट्स फिट करेंगे। तो भाई लुक देखो यार, लुक कितनी जबर आ रही है, लुक जबरदस्त, फुल जबरदस्त भाई लुक आ रही है। भाई अब चलते हैं हम घर की तरफ। चलें भाई गगन भाई? चलो भाई चलते हैं। चलो अब घर की तरफ जाके फिर हम इसके अंदर रूट्स फिट करेंगे, फिर चल के आएंगे भाई अड्डे पे, फिर देखेंगे भाई कैसा रिव्यू है। रिव्यू है। तो भाई बाइक का रिव्यू लेके हम चलते हैं घर की तरफ। हमारे गगन भाई भी हमारे साथ आ गए हैं, तो हम जा रहे हैं घर की तरफ भाई। भाई सामने बच्चे देखो भाई कैसे आ भाई रहे हैं। सामने बच्चे भी आ रहे हैं भाई, ये देखो भाई, ये सारे हम सब्सक्राइबर है भाई। हाय करेंगे भाई। लेकिन एक सेकंड भाई हाय करेंगे अरे कहना क्या चाहते हो? ये सब हाय भाई सब करेंगे भाई। स्टंट करके दिखाओ, स्टंट करके दिखाओ, एक स्टंट करके दिखाओ भाई। स्टंट करके दिखाओ भाई। ये हमारा अनुज भाई है, ये स्टंट करके दिखाएगा भाई। एक ये आ गया, क्या हंसी और दिनू है भाई। देखो भाई टॉर्च ने वाह भाई वाह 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 वाह। एक ये आ गया भाई, ये कौन है, ये अनुज है क्या? ओ भाई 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 भाई, भाई सामने से दोबारा से बनाएंगे भाई। अब करो स्टंट भाई करो, क्योंकि वीडियो दूसरी तरीके से बनेगी। ओ भाई वाह भाई, ये हमारे सुमित भाई, ये दोनों भाई मिल गए हैं। ये हमारा दिनू भाई है। ये रखो, ये तीन आ गए। हां देखो हां। चलो भाई कुछ करके दिखाओ यार स्टंट वगैरह। आवाज टेस्टिंग करा ली क्या? हाँ भाई आवाज टेस्टिंग करा ली भाई। कैसी लगी आवाज आपको? बहुत बढ़िया। यामाहा RS 100 की तरह लग रही है, नहीं लग रही? बहुत लगी थी। फुल लग रही है भाई। भाई आप बताओ थोड़ा सा, कैसे फुल लग रही है? हां। ये लाइट देखो भाई, लाइट कैसे लगी आपको? लाइट बहुत बढ़िया लगी। बहुत बढ़िया लगी भाई। आप जैसे मान लो रास्ते के अंदर बाइक आती है, तो सबका ध्यान लाइट पे होता है या बाइक पे होता है? लाइट पे होता है भाई। तो बोल दो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर। सब्सक्राइब शेयर भाई, एक और लाइक एंड सब्सक्राइब करें। लाइक एंड सब्सक्राइब करें भाई। आपके हाँ भाई। सब्सक्राइबर वो देखो। ओ भाई एक और ही आ रहा है भाई। ए वो आ रहा है नहीं यार, किधर गए डिस्क ब्रेक आ देखो भाई? उस साइकिल की डिस्क ब्रेक है भाई। फुंडेगा भाई, ये देखो फुंड रहा है। ए भाई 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 भाई, अब मारा अब फुंडेगा भाई, ये देखना है। ए भाई भाई मार दी यार। भाई कितनी एज है आपकी? हां कितनी एज है? 9 9 साल का भाई। देखो यार ओए जी मजाक कर रहा है। 10 साल में भाई यहां पे ड्रिफ्ट मार के दिखाओ। क्या भाई ड्रिफ्ट क्या होती है भाई? बेटा आप मार के दिखाओ जो उसने मारी है ब्रेक। ब्रेक यार मैं यार इससे प्यार बहुत करता हूँ यार। खड्डो बना दे। इस पे कुछ भी नुकसान नहीं होने दूंगा मैं यार। क्यों? प्यार ही इतना करता हूँ यार इससे मैं, इसके नुकसान नहीं होने दूंगा। वैसे यार थोड़ा बहुत तो वो झेलना पड़ेगा। कोई भी जैसे मान लो भगवान ना करे कि एक्सीडेंट हो जाता है, तो आधा दर्द मुझे देगी, आधा दर्द ये लेगी भाई। भाई सारा दर्द मुझ पे नहीं भाई लेगी। पिछली बार भी वो या मैं बेच दी थी, इस बार नहीं बेचेंगे। हाँ भाई इस बार नहीं बचेंगे भाई। तो भाई कैसे हो भाई यार जो उधर से आ रहे हैं देख लो आप। भाई? वो उधर से बंदे आ रहे हैं आधे। भाई देख भाई वो हाय आ हाय गए। करेंगे। हाय हाय देख लेना भाई, उसे करेंगे। रोक रहे आगे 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 भाई, आगे आगे फूंड गए हैं भाई फुल भाई। और भी आ रहे हैं 2 भाई आगे। रेस ड्रैग रेस है भाई, ड्रैग रेस ड्रैग रेस ड्रैग रेस। भाई कौन भाई यहाँ पे सड़क बनने के बाद में सारे बच्चे यहाँ पे खेलते हैं। हाँ भाई। ओ भाई एक हेल्प कर सकते हो आप सभी यार? उनको बुला के एक थंबनेल लेना है भाई। थंबनेल लेना है भाई। मैं और रिम वाली लाइट लगाओ फिर जबरदस्त फुल जबरदस्त भाई रिमोट वाली लगाए या दूसरी? रिमोट वाली। रिमोट वाली लगाई। एक तो वो सिंपल आती है भाई सीधी, वो येलो और वाइट जलती है, और रिमोट वाली मल्टी कलर होती है, कितने भी कलर चला सकते हैं। रिमोट वाली बहुत मस्त। रिमोट वाली बहुत बढ़िया लगेगी भाई। भाई आप यहाँ पे वो लाइट लगवा लो भाई। आप भाई एयरक्राफ्ट वाली लाइट आपको दिखाई थी ना, आप बोले मैं भी लेके ऑर्डर करूँ, वो यहाँ पे लगाई हुई थी भाई। ये रंग भी उखाड़ो लगी हुई है भाई, रंग नहीं उखाड़ा, दिख नहीं रहा कैमरे के अंदर। भाई कहाँ पे गई वो घर पे है भाई। भाई वो आए नहीं यार अभी तक लोग। वो क्या बैठाए हो? चलो
हेलो भाई से डर लग रहा है इसकी मम्मी कोट ना दे से। भाई और वो लोग आए नहीं भाई लोग, वो चले गया वापस आने के है साइकिल। चलो अपन ना वो थंबनेल ले लेते हैं एक। इन भाई लोगों का भी सपना है भाई, ये अपनी बाइक मॉडिफाई करेंगे, तो अपने साइकिलों पर ये लगे हुए हैं भाई सभी भाई भाई मॉडिफाई हमने करने। तो साइकिल मॉडिफाई करके छोड़ दी। ओ भाई ऐसे क्या कर रहा है यार तू, कुछ नहीं भाई। इसके अंदर मत मारो यार। भाई इसकी ब्रेक टूट चुकी है, भाई लाइटें गिर जाती है कई बार इसलिए गुम जाती है, पैसे भी लगते हैं। हाँ भाई सही बात है भाई। हमने बाइक पे लगाई थी, वो दो लोगों ने पता नहीं पट गए वहाँ। भाई उन्होंने हमने 2 लाइटें लगाई थी बाइक पे, वो पता नहीं पट गए ले गए 2। भाई इनके जितने थे हम तो हमारा भी सपना था भाई हम भी मॉडिफाई करें, ऐसे वाले लोड लोएं और बाइक को फुल मॉडिफिकेशन करें। तो भाई आपका भी सपना है क्या? भाई इन सभी ने अपनी अपनी साइकिल मॉडिफाई कर रखी है भाई। भाई ये देखो अभी एरोप्लेन गया यहाँ से। तो भाई तो सभी भाई न्यू सड़क बनी है तो सभी बच्चे सड़क पे खेलते हैं भाई, साइकिलें चलाते हैं। तो भाई आज भी हम ही आ गए हैं भी हमारे सेंटर का सिलेंसर का साउंड सुनाने के लिए, तो हमारे साथ भाई सभी लोग आ गए हैं। भाई कैसे लगी साउंड आपको? अच्छा लगा भाई। बहुत जबर लगी। वहाँ पे थे, हम यहाँ पे थे, फिर भी बहुत तेज आवाज आ रही थी। यामा की जैसे लग रही थी भाई। हाँ भाई। ठीक है भाई, एक ब्लॉग ऐसा बनाएंगे इसके अंदर धुआं निकलेगा सिलेंसर के अंदर से, एक ब्लॉग वो बनाएंगे भाई। भाई आपके पास बांसुरी थी वो पड़ी है अभी तक? हाँ भाई बांसुरी तो पड़ी है। हाँ भाई क्या बोल रहे थे? पटाखे मरवाएंगे। पटाखे से भाई ये इस रानी का ना ये इंजन खराब हो जाता है भाई। कैसे? पटाखे से जोर तो पड़ता ही यार भाई, तुम्हारे कोई थप्पड़ मारे तुम्हारे जोर नहीं पड़ेगा। वैसे भाई ऐसे पटाखे मार देने इसके थप्पड़ पड़ता है, वो सही में खराब हो जाती है भाई, इंजन खराब हो जाता है भाई। तो मिलते हैं भाई घर पे सभी को, बाय बाय टाटा सी यू। बाय बाय गगन भाई चलो भाई। भाई बहुत ही अच्छा रिव्यू था यार RS सिलेंसर का, सभी बच्चे वहाँ पर देखने लग गए थे कि ये कौन सी बाइक है, ये कौन सी बाइक है। बाकी वो सभी वैसे जानते हैं हमें। तो भाई टायरों की हालत भी बहुत ख़राब हो गई है क्योंकि कीचड़ था रास्ते में, इसको भी वॉश करना पड़ेगा। टायर देखो भाई कैसे कीचड़ से हो गए हैं भाई ख़राब, यहाँ से भी कीचड़ से ख़राब हो गया भाई। बाइक को थोड़ा सा धोना पड़ेगा, मौसम की वजह से यार बारिश हो जाती है ना तो मॉडिफाई बाइक बढ़िया नहीं लगती भाई। सुनील भाई का थोड़ा बहुत हाल चाल पूछे थे अंदर जाके। इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड, तो मिलते हैं अगले व्लॉग में। अगला व्लॉग आएगा रूट्स के हॉर्नों पर, रूट्स के हॉर्न फिट करेंगे भाई हमारे बाइक के अंदर। बहुत ही खुशी हो रही है भाई, बड़े दिनों के बाद रूट्स हॉर्न की आवाज़ सुनने को मिलेगी। मेरा जी तरस रहा है भाई बहुत ज़्यादा कि हम रूट्स के हॉर्न की आवाज़ सुने। मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।